सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 13 सीरीज़ में आपका अगर साउंड वर्क नहीं करता आफ्टर अपडेट तो क्या क्या इसके रीजंस हो सकते हैं और क्या क्या इसके सॉल्यूशंस हो सकते हैं, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब भी अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके आईफोन 13 सीरीज़ में आफ्टर अपडेट, तो देखिए इसके दो रीजंस हो सकते हैं। एक हो सकती है प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की, दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है हार्डवेयर की। पहले बात करते हैं हम सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम के बारे में। अगर प्रॉब्लम होगी सॉफ्टवेयर की तो आप जाएंगे अपने आईफोन 13 की सेटिंग्स में, आपको जनरल पे क्लिक करना है, सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें। अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपडेट करना है। हाईली चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, सेकंड आपको स्क्रॉल डाउन करना है, देन आपको ब्लू कलर में शो करेगा शट डाउन का ऑप्शन। शट डाउन करके भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं। देन थर्ड सॉल्यूशन है ट्रांसफर और रीसेट। आईफोन पे क्लिक करेंगे, रीसेट पे क्लिक करें और सिंपल आपको अपने आईफोन 13 की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, तो आपको इन तीन मेथड का यूज़ करना, देन डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ओके, एंड अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती ये प्रोसेस को फॉलो करने से भी, तो काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम होगी हार्डवेयर की। अब अगर आपका स्पीकर ही ख़राब हो चुका होगा तो उस सिचुएशन में आपको अपने आईफोन 13 को जो है एप्पल स्टोर भेजाना पड़ सकता है। ओके, सो आई होप आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।